खांसी से राहत के लिए प्राकृतिक उपचार। बरसात के मौसम में सूखी खांसी एक आम समस्या हो सकती है, लेकिन चिंता न करें। हमने आपके लिए 7 प्राकृतिक उपचार लाए हैं जो राहत प्रदान कर सकते हैं। शहद में अविश्वसनीय लाभ है। इसमें एंटीऑक्सीडेंट और सूजनरोधी गुण हैं जो गले की खराश को कम कर सकते हैं। लहसुन के एंटीवायरल और जीवाणुरोधी गुण इसे खांसी और सर्दी के इलाज में प्रभावी बनाते हैं। अदरक के सूजनरोधी गुण वायुमार्ग की झिल्लियों को आराम दे सकते हैं और खांसी को कम कर सकते हैं। हल्दी अपने एंटीवायरल और जीवाणुरोधी गुणों के साथ श्वसन स्वास्थ्य के लिए एक बेहतरीन मसाला है। तुलसी के पत्तों में जीवाणुरोधी गुण होते हैं जो पुरानी खांसी को खत्म करने में मदद कर सकते हैं। नमक के पानी से गरारे करने से बलगम साफ हो सकता है और गले की परेशानी से राहत मिल सकती है। भाप लेने से खांसी में मदद मिल सकती है और बंद नाक खुल सकती है। अगली बार जब आपको सूखी खांसी हो तो राहत के लिए इन प्राकृतिक उपचारों को आजमाएं। बरसात के मौसम में स्वस्थ रहें।